हेलो फ्रेंड, मेरे चैनल कुक विथ वीना में आपका एक बार फिर से स्वागत है फ्रेंड। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ गोभी का जो तना होता है फ्रेंड। गोभी में जो उसका सब्जी कैसे बनाते हैं उसे मैं बताने जा रही हूँ। कभी कभी क्या होता है, हम उसे फेंक देते हैं, लेकिन अगर हम उसे सब्जी बनाएंगे तो आप इसे खाएंगे तो आपको पता चलेगा कितना टेस्टी होता है। और इसके साथ साथ ये बहुत हेल्दी भी है फ्रेंड। इसमें फाइबर ज़्यादा होता है और विटामिन भी ज़्यादा है, आयरन भी ज़्यादा है। तो चलिए फ्रेंड, इसे हम बनाना देखते हैं। ये बहुत इजी होता है फ्रेंड बनाने के लिए और बहुत जल्दी भी बनता है और उसके साथ साथ बहुत हेल्दी और टेस्टी है। तो ज़रूर आप इसे एक बार ट्राई कीजिए। और मेरा चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है आज तक आपने अभी तक, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए फ्रेंड, जिससे मेरी नई नई रेसिपी आपको मिलती रहे। और आप जितना हो सके मेरी इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए फ्रेंड। चलिए फ्रेंड, इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए फ्रेंड ये मैंने गोभी जो है ये उसका ये इस प्रकार से जो तना रहता है ये वो है गोभी का। इसे मैंने बारीक बारीक के कटिंग कर लिया है और इसका बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनता है फ्रेंड, ज़रूर ट्राई कीजिए आप। और थोड़ा सा चना दाल को मैंने भिगा लिया है और 8-10 लहसुन का कलिया ले लिया तड़के के लिए और 4-5 लाल मिर्च, खड़ा लाल मिर्च और एक टमाटर, एक बड़ा टमाटर है फ्रेंड। अगर छोटा है तो आप 2 टमाटर ले लीजिए, देख के ले लीजिए। और इसमें हम हल्दी और नमक और कोई मसाला यूज़ नहीं करेंगे। सबसे पहले फ्रेंड ये इसमें चना दाल में ये जो हमने कटिंग करके रखा है गोभी का जो तना है उसे हम डाल देंगे इसमें। मैंने इसे 2-3 पानी धो लिया है पहले। और उसके बाद इसको इसमें डाल दीजिए और इसी में आप टमाटर को भी डाल दीजिए। ये बहुत झटपट बनने वाला रेसिपी है। और इसमें हम टमाटर को डाल देते हैं और हल्दी और नमक, थोड़ा सा हल्दी डाल दीजिए और स्वाद अनुसार नमक। और इसे कुकर बन के 1 या 2 सीटी हम लगाते हैं। अगर ज़रूरत पड़ेगा तो हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे, और नहीं तो इसमें पानी डालने की इतना ज़रूरत नहीं, क्योंकि चना दाल में थोड़ा सा पानी डाले ही थे भिगाने के लिए, तो इसमें पानी मैं नहीं डाल रही हूँ। अगर आपको ज़रूरत पड़ेगा तो आप 1 कप डाल सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं। ज़रूरत पड़ेगा तो इसमें आप 1 कप पानी डाल दीजिए, वरना आपने चना दाल भिगाया है तो उतना ज़रूरत नहीं पड़ेगा। थोड़ा सा बस पानी रहना चाहिए। जैसे देखिए इसमें थोड़ा सा ही पानी दिख रहा है, ज़्यादा नहीं। ज़्यादा में फिर सूखने में बहुत टाइम लगता है। अब इसे हम 2 सीटी आने तक पका लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड, 2 सीटी आते तक मैं कुकर को रख दी हूँ। अब 2 सीटी आने का हम वेट करते हैं। ये देखिए फ्रेंड, 2 सीटी हो गया है, कुकर को मैंने उतार लिया है। इसे हम चेक करते हैं। अगर नहीं पकाऊंगा तो आप 1 सीटी और लगा सकते हैं, वैसे ही लग जाता है। ये देखिए, इसे आप छू के भी देख सकते हैं। ये देखिए दब जा रहा है, मतलब पक गया है। और ये लहसुन और ये मिर्ची, लहसुन को मैंने क्रश कर लिया है और मिर्ची को टुकड़ों में काट लिया है। अब हम इसे तड़का लगाते हैं। कढ़ाई गरम कीजिए। कढ़ाई में हम कुकिंग ऑयल, मैं यहाँ पे सरसों तेल यूज़ कर रही हूँ, थोड़ा सा इसको डाल देते हैं, 1-2 चम्मच। देखिए तेल को गरम होने दीजिए। तेल गरम होने पे हम इसमें पहले लहसुन को डालेंगे। जब लहसुन गोल्डन ब्राउन होगा तभी हम मिर्च को डालेंगे, वरना मिर्च ज़्यादा खरास आ जाता है। देखिए फ्रेंड, तेल गरम होने पे हम इसमें पहले लहसुन को डाल देते हैं। और इसे गोल्डन ब्राउन अच्छे से होने के बाद मिर्ची को डालेंगे लास्ट में। तो मिर्ची का खराश हो जाता आ जाता है, तो मिर्ची को आप थोड़ा बाद में भी डालिए, जब भी अच्छे से भुन जाएगा लहसुन तभी। देखिए अब इसमें मिर्ची को डाल देते हैं। अब उसके बाद तुरंत नई भाजी को डाल के ढक्कन को बंद कर दीजिए, जिससे इसका खुशबू अच्छे से रहे, जो हमने तड़का लगाया उसका। थोड़ी देर बाद हम चेक करते हैं फ्रेंड इसे, और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और इसका थोड़ा बहुत जो पानी है उसके सूखते तक इसे पकाइए। बहुत टेस्टी और अच्छा सब्ज़ी बनता है इसका, ज़रूर आप ट्राई कीजिए फ्रेंड्स एक बार। देखिए फ्रेंड, ये इसका पानी अब देखिए पूरा सूख चुका है। अब हम गैस बंद कर देते हैं। अब हमारी सब्ज़ी बनके तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म किसी भी रोटी चावल के साथ खाइए फ्रेंड, बहुत टेस्टी लगता है ये सब्ज़ी। और वैसे भी गोभी का जो ये जो तना होता है उसमें ज़्यादा ही विटामिन्स होता है, फाइबर्स होता है, जिसे हम फेंक देते हैं। तो आप इस तरह से सब्ज़ी बना के खाइए, आपको बहुत टेस्टी लगेगा। जैसे गोभी भाजी लगता है वैसे ही टेस्टी लगता है। आप ज़रूर ट्राई कीजिए फ्रेंड। अब मैं आपसे अगले रेसिपी में मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय।